माशाल्लाह मदीना में हल्की फुल्की बूंदाबांदी ये देख लें जी। और ट्रैफिक अपने रोज़मर्रा मामूल के मुताबिक रवां दवा है, ये देखें जी। और रोज़ा खोलने के बाद अफ्तारी के बाद का ये मौसम है। क्या बात है माशाल्लाह। हल्की फुल्की बूंदाबांदी हो रही है, हल्की फुल्की हवा चली है, उसके बाद बारिश का समास है। आसमान पे बादल हैं हल्के फुल्के, लेकिन इतनी ज़ोर के बरस नहीं रहे हैं, तो बारिश की बड़ी अशद ज़रूरत है। इंशाअल्लाह ये अल्लाह पाक की रहमत बरस रही है, हमारे लिए ये भी काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक सबको मदीना की ज़ियारत करवाए, आमीन।